हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय एवरशाइन नॉलेज क्लासेस। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे पशु पक्षियों की बोलियां। पशु पक्षी हमें अपनी बोली के माध्यम से क्या संदेश देना चाह रहे हैं। बोला मुर्गा कुकड़ों को, सुबह हो गई अब सोते क्यों। कौवा चीखा काऊ काऊ, आलस का मत लो अब नाम। कहे कबूतर गुटरू गूं, कर लो अपना काम शुरू। चिड़िया चहकी ची ची ची, मेरी सुनो नमस्ते जी। बोला मुर्गा कुकड़ों को, सुबह हो गई अब सोते क्यों। कौवा चीखा काऊ काऊ, आलस का मत लो अब नाम। कहे कबूतर गुटरू गूं, कर लो अपना काम शुरू। चिड़िया चहकी ची ची ची, मेरी सुनो नमस्ते जी।